अपना जिम्मेदारी है साहब पे चौक चौक के इस्लामाबाद सारी तरह भी खड़ी ये जितनी लैंड बंदी हुई ये सारे थोड़े सारे होते हैं ये उससे मच्छी की ये बिच काशी दान जी शहद तरगड़ा उससे बच्ची लगी है कि बच्चे जी बैठे बहुत बढ़िया नहीं जी गाइयां कोई किसी मसाज करते हैं एरिए तो जी ते कोई अपनी पुरानी नस्ल जेंडा तो चली आ पुरानी जानदा नहीं वो गाइयां जी बेचो ते विच को दांत क्रॉस कीते दे विच बच्चियां हो जी तरगड़नियां अगों सारी बच्चियां बैठियां तैयार हो जांदी माशाल्लाह ने जोनियां चोगियां चीटियां जी जी मैं कितना का हो गया ये शौक ये शौक के सारे जी दाते पर सारे शौक चली आ नहीं खानदानी शौक सारी आ गई इन्ना नहीं कि गोले नहीं सारी शौका तो पता सारी चली आ नहीं शौक का पहलो बहुत है जी कि खाने दे मेरा तो है जी सारा माल बस शौक थोड़ी जी विच माल कम हो गया ते और कलेक्शन 2024 जी माशाल्लाह जी खूबसूरत जी क्या बात है अच्छा दोनों जी कलेक्शन 2024 हमर दाम तक आवे खिला ना तो दाम तक आवे माशाल्लाह क्या बात जी सर आपने करना ही है ये करना जी छको आपे देनी छको करना ये बोलो जी बिस्मिल्लाह एक मिनट कर दो खलो दो एक मिनट ना पूरा अपने जायज नहीं है तो सांग हो हमर थारो मुंह थालो अंगुल दा मुंह थाले हाथ देगे एक साइड तो ना अपना दोनों साइड तो चलो आओ तरफ चलो प्रोते करो तो मान चाहो तू डरना है ऐसा तो रस्सी ना बना दरमियान च ना बना रस्सी नेड़े ऐ इस तरह उते करो नकद ना मुंह उते करो नकद दो पासा नकद पेश आ गया है अगले कदम की अगर दो पासा नकद ना उते आधा को मुंह भी जा ये आई है कि पहुंच लो ना मुंह न आई करो खूबसूरत क्या बात है ना हीरा जी माशाल्लाह खूबसूरत क्या बात आगे तक नो आगे तक ये फिर दोना ये दोना जी कच्चा दोना खूबसूरत ब्यूटी माशाल्लाह जिंगी अब मोर सैयद के नाम तक मिल गया माशाल्लाह क्या बात खूबसूरत नामों ना कर दान तक आओ जी कच्चा माशाल्लाह क्या ये भी होम ब्रीड सर का होम ब्रीड माशाल्लाह ये होम ब्रीड सारे खूबसूरत माल है जी क्या बात है रेसर ब्यूटी आ गई होम ब्रीड है जी सैयद कैटल खान मिर्ज़ा अटक जी माशाल्लाह खूबसूरत जी क्या बात है खूबसूरत माशाल्लाह मोड़ आनो जी अच्छा शायद ये दौड़ने वाला जी क्या बात खूबसूरत जी कच्चा कीड़ा जी इस तरह की ब्रीड थैंक यू अगर मोड़ो जी मोड़ो इधर ओड़े के ना बुजुर्गों ओड़े के ना बचा कोई नहीं आता चौके पे चबाई ना चौके पे चबाई बचा ओड़े के ना बचा नक्के तो याद रख Pariu.
तोड़ना है बात तोड़ दो तोड़ आओ अगर लगा करो गेट तो मोड़ के हां लगाए ने बच्चा क्या बात है जी मोड़ गया ना जी मोड़ आओ माशाल्लाह जी खूबसूरत जी क्या बात है जी लगाए ने बच्चा बेहतर ब्यूटी जी क्या बात है मैं तो लफा मैं बताना रास्ते से आ जाएगा लबन आपके कौन सा लगती है आता कौन कर रहा कौन आया छोड़ सरकार मोड़ के दे देता मैं आता मोड़ के चलो बताओ मैं आना होता है पक्की गाड़ी घंटा माशाल्लाह उठा कलेक्शन 2025-26 रेसर ब्यूटी जी नॉट फॉर सेल जी खूबसूरत बड़ा जी माशाल्लाह अरे घोड़िया आ गई बच्चा लगा बल्ले अंदर क्या ना जाओ मोड़ के ना आम थोड़ी चादर हम लाओ थोड़ा आम मार चादर मार दे जी भाई छोड़ दो मोड़ो जी एक मिनट खड़े डोर एक मिनट डोर आने वाले हो ये वितरागड़ी ब्रीड थी सरकार में मैं चेक कर कितना जंगोर का ये बिरो ये दान दंदो छिगा जी ये कुर्बानी का माल है ये कुर्बानी ये ब्रीड कराने रहे जी अच्छा ब्रीडर जी ते और बई इसमें बच्चियां ज्यादा हो गई ना ठीक वो सजे तो और बई आगे ब्रीडर चेंज कर ब्रीडर दे ठीक है ये भी तरागड़ी ब्रीड है जी रागनी ब्रीडर है जी माशाल्लाह खूबसूरत